I would request everyone to kindly rise. The chief guest has arrived. Kindly rise from your seats. Let us all welcome the chief guest. Hello. Remind us that our future is in perfect, secure hands. Leading the band is Priyanshu, a student of class 9. We have enthusiastic bagpipers, trumpet blowers, drum beaters. Audience, if you could please give a good round of applause to these young children who have gone in through and through for this practice to make this evening special for you. The first team is Bangladesh, our neighbors from the east, a nation of rivers. The landscape provides major natural resources of the water. The threats like floods, cyclone, and groundwater metal contamination are the environmental issues faced by the country. Their national anthem very well says, Amar Shonar Bangla, Ami Tomai Bhalobashi. My favorite country, I am in love with you. Nepal, another neighbor from the north, Swagatacha, is set in the beautiful Himalayan range. It has the famous Pashupatinath temple, which has a lot of devotees visiting the shrine every year. The major environmental issues faced by the nation are in terms of pollution, climate change, and water pollution. We welcome the team from the country. Sunrise Public Secondary School, Kanchanpur, and Gaina Court English School. Let's give a thunderous applause to the audience. It's just the beginning of the event. You can't be so feeble in the giving round of applause. You have a job to do, audience. Yes, that's better. Let's give a round of applause to these participating teams. The Colombo's Book Society. The team from Sri Lanka, Colombo. Now we have few teams who are participating in the hybrid way. We have got North Creek Academy, Walnut Creek, California, the United States of America, Slavic Anglo-American School, Moscow, Russia, Al Riyadh International, Al Hasa Riyadh, and we have got Bhawan International School, Abu Dhabi, UAE, in the hybrid way. We are extremely honored to welcome our respected chief guest, Dr. Hira Lalji, IAS, Special Secretary, Irrigation Department of Government of Uttar Pradesh.
He has been an outstanding personality and successfully running administration in different positions and locations. He has been very popular as district magistrate of Banda district. He took dynamic, his book as Dynamic DM, which I got the opportunity to read, is not only a motivational and readable book, but also a very powerful medium of social upliftment. We bow before your respected parents for giving such a great personality to the society. Sir, please convey our regards and blessings to respected Usha Gangwarji and your children, dear Pratyush and Priyal. Not considering yourself as an IAS officer, but as an ordinary servant of society, you have displayed a wonderful and exemplary track record of your workmanship, foresight, teamwork, and dedication. You have dedicated your life to the upliftment of the masses for the protection of the environment. You have a deep understanding and clear vision how social and economic transformation is achieved by mobilizing in the education, health, agriculture, and agriculture sectors. Your Kuan Talab Jiao Abhiyan and groundward water boost drinking water boost campaign is a commendable effort towards the conservation and your jail reform was another achievement you have made and the startup Navachari Prayog, Gomti cleaning campaign, yoga, tree plantation, drives, etc. are some of the your very successfully implemented plans which no one will ever forget. We pray to God, Almighty God, that you reach the pinnacle of success in your administrative career and your social work. We welcome you, respected sir, and express our gratitude that we have such a knowledgeable, hard-working, self-motivational, and honest senior officer as yourself as our chief guest today. City Montessori School परिवार गर्व और उल्लास का अनुभव कर रहा है कि इस समारोह के मुख्य अतिथि वरिष्ठ आईएएस अधिकारी विशेष सचिव सिंचाई डॉक्टर हीरा लाल जी हैं। आप एक प्रयोगधर्मी और नवाचारी प्रशासनिक अधिकारी हैं। हमारे देश के विकास की आधारभूत इकाई गांव है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए आपका ग्राम्य विकास पर सर्वाधिक जोर रहता है। विकास और कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने में आप जनता से सीधा संवाद कर लोगों की समस्याओं को हल करने को प्राथमिकता देते हैं। किसान परिवार में जन्मे डॉक्टर हीरालाल को गांवों, किसानों और श्रमिकों के जीवन और उनकी चुनौतियों का प्रचुर ज्ञान है। आपने इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग में बीटेक और अमेरिका से मास्टर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री हासिल करने के बाद सुशासन में आईसीटी का रोल विषय पर शोध कर डॉक्टरेट की उपाधि अर्जित की। प्रशासनिक कार्यों में अत्यधिक व्यस्तता के बावजूद आप अध्ययन के लिए समय निकाल ही लेते हैं। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या से आप सुशासन में संचार का रोल विषय से डीलिट की पढ़ाई कर रहे हैं। ऊर्जावान, कर्मठ और दृढ़ संकल्प के धनी डॉक्टर हीरालाल ने बुंदेलखंड क्षेत्र के बांदा जनपद के जिलाधिकारी रहते हुए गांव गांव का भ्रमण किया। क्षेत्र की सबसे बड़ी समस्या पानी है। आपने जल संरक्षण अभियान चलाकर लोगों की सहभागिता सुनिश्चित की। कठिन चुनौतियों का सामना करते हुए आपने महत्वपूर्ण सफलता हासिल की और जनपद के भूगर्भ जल में
उल्लेखनीय 1 मीटर 34 सेंटीमीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई। पर्यावरण सुरक्षा के लिए अत्यधिक संवेदनशील अधिकारी डॉक्टर हीरा लाल का मानना है कि हजारों साल नष्ट न होने वाली प्लास्टिक जल, जंगल और जमीन की दुश्मन है और उसका उपयोग कम से कम होना चाहिए। बांदा के जिलाधिकारी रहते हुए आपने झोला युक्त प्लास्टिक मुक्त बांदा कार्यक्रम को संचालित किया और पेड़ जियाओ अभियान चलाकर क्षेत्र की हरियाली में वृद्धि दर्ज करने में कामयाबी हासिल की। अनेक क्षेत्रों में आपके नेतृत्व में संचालित योजनाओं की सफलता को लेकर बांदा मॉडल की सराहना हुई। आपने डायनेमिक डीएम शीर्षक से लिखी पुस्तक में अपने अनुभव साझा किए हैं। ये पुस्तक लोक प्रशासन से जुड़े अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए एक प्रेरक अभिलेख है। आप एक सहज, व्यावहारिक, विकास और लोकतंत्र के प्रबल पक्षधर अधिकारी हैं। हम आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। धन्य हुए हम आज आप जो इस प्रांगण में पधारी, हर्षित है हम तन मन से, जागी है भाग्य हमारी। आपकी कर्मठता ही बनी है आज आपकी शान, आपका स्वागत करने पर हम सबको है अभिमान। आयुरी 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 आज शुभ दिन आयुरी, आयुरी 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 आज शुभ दिन आयुरी। छायुरी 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 हृदय में आनंद छायुरी, छायुरी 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 हृदय में आनंद छायुरी। आयुरी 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 आज शुभ दिन आयुरी, आयुरी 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 आज शुभ दिन आयुरी। मानवता की मूर्ति आप है, अनुपम काम किए हैं वो। मानवता की मूर्ति आप है, अनुपम काम किए हैं। कठिन परिश्रम और लगन से निर्भय सदा लिए हैं, अनुपम है उत्साह समय मन भाव आयुरी। आयुरी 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 आज शुभ दिन आयुरी, आयुरी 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 आज शुभ दिन आयुरी। Are you ready?
दिन आयो रे आयो रे आयो रे आयो रे हां जी शुभ दिन आयो रे हां जी शुभ दिन आयो रे हां जी शुभ दिन आयो रे नाउ रिद्धिमा Can't the curious folks ask, even the light that run on electricity does pretty much the same function of driving away darkness. So why do we light lamps? Well, it's pretty simple. Light in general is a symbol of prosperity, well-being and abundance. It has the quality to make us see things clearly. Light also represents knowledge. When a single lamp is lit, it can light up 1,000 lamps. No matter how many lamps are lit by a single diya, its light does not diminish. This shows that knowledge, once acquired, does not recede when you share it with others. It only benefits both the receiver and the giver. Watch all the flowers dance with the wind. Listen to snowflakes whisper your name. Feel all the wonder lifting your dreams. You can fly. Noonbat woodland fairies, our dear demi-elves, please join us on stage, dignitaries, for the unveiling of the logo. This year's logo is not just a call for planting of trees, but an ode to the importance of togetherness, cooperation, and a sense of common purpose. The tree of life offers something for everyone. It is a symbol of interconnectedness, individuality, stability, rebirth, and peace. In a tree, there is a spirit of life, a spirit of growth, and a spirit of holding up. Audience, we are not just talking about a drop in the bucket. We are talking about the butterfly effect. A small change, one individual, the root, the branch, the flowers, the leaf. Together, we can make our tree bloom into an exemplar of abundance. I hereby declare the 7th International Environment Olympiad open. Good evening to everyone. Namaste. Good evening. Muskaraiye. I am delighted to be among you all. I would like to start by thanking leadership and management of CMS for inviting me as chief guest to this International Environment Olympiad 7. I am happy to have company of more than 50 schools, students, teachers, and I welcome all who are present in this hall, in this inaugural ceremony. I would like to appreciate CMSF founder, manager, Dr. Jagdish Gandhi ji, Dr. Bharati Gandhi ji, Professor Geeta Gandhi ji, for this wonderful initiative on climatic change. I have not seen such gathering and such arrangement to arrest climatic change.
such type of thinking can be anticipated and can be bring into reality by visionaries like Dr. Jagdish Gandhi, Dr. Bharti Gandhi, and Professor Sunita Gandhi. With 21 schools, around 61,000 students, and 3,000 faculties, and collective will power of people, we can arrest climatic change. We can. I see my young friends sitting before me. Hence, this is a good platform to talk with the future, who is future leader, and tomorrow they will be building our India and world at large. Now, whole arrangement here is to discuss one word, climate change, two words, climate, and change in climate. So, how many of you know about climate change? Do you know climate? Climate, what is the definition of the climate? How many you know the definition of climate? Please raise your hand. Climate. So if you don't know the climate, how you will arrest the climate? And the change happening in the climate, you will be not able to arrest it. So you know the what is the climate? Climate is the weather pattern measured over more than 30 years in a particular big area that is called climatic zone. In a big area, we observe the weather patterns for more than 30 years. Ye jo climate hai, iska Hindi kya hai? Koi batayega climate ka Hindi? ये देखिए एक मैडम कह रही है पर्यावरण क्लाइमेट का जलवायु एनवायरनमेंट को पर्यावरण कहते हैं और क्लाइमेट को जलवायु कहते हैं और क्लाइमेटिक चेंज की हिंदी है जलवायु परिवर्तन तो क्या दिक्कत है क्यों हम यहां ये इतना सब बवाल काट रहे हैं क्यों परेशान हैं और पूरी दुनिया परेशान है जलवायु से जलवायु परिवर्तन से क्लाइमेटिक चेंज से क्यों क्या हमारी इससे दुश्मनी है जल में परिवर्तन हो रहा है वायु में परिवर्तन हो रहा है यही जलवायु परिवर्तन है दैट इज क्लाइमेटिक चेंज और ये जो जलवायु में परिवर्तन हो रहा है जल में परिवर्तन हो रहा है वायु में परिवर्तन हो रहा है ये हमारे लिए अच्छा कर रहा है या बुरा कर रहा है बुरा कर रहा है और ये हमें मौत के रास्ते पर ले जा रहा है मुझे ये मौत शब्द यूज करने में अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन मैं जान के यूज कर रहा हूं कि ऐसा हो रहा है तो ये जो क्लाइमेटिक परिवर्तन है क्लाइमेटिक चेंज है जलवायु परिवर्तन है ये हमारा दुश्मन है या दोस्त है दुश्मन है तो दुश्मन को अरेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए करना चाहिए और अगर आप अरेस्ट नहीं करेंगे तो आपको ये बर्बाद कर देगा आपको ये खत्म कर देगा और यही वजह है कि पूरी दुनिया में लोग परेशान हैं क्योंकि हमारा जीवन ही अब खतरे में है हम कहते हैं कि हम एनवायरनमेंट को बचाएंगे अर्थ को बचाएंगे मत बचाइए अर्थ को मत बचाइए एनवायरनमेंट को अपने आप को बचाइए अपने आप को बचाइए अपने आप को बचाइए आप एनवायरनमेंट का बहाना मत लीजिए आप अपने आप को बचाइए अब बचा ये तो बात समझ में आ गई कि क्लाइमेटिक चेंज को रोकना है क्लाइमेटिक चेंज को रोकेंगे नहीं तो हमें खत्म कर देगा तो रोकेंगे कैसे इसीलिए गांधी जी ने मुझे बुलाया है क्योंकि
आप लोग गांधी जी की बात नहीं मान रहे थे, बहुत अच्छे इंसान हैं। तो गांधी जी ने कहा आप आईएएस अफसर हैं, आपने प्रयोग किया है, अब आप अपना बात बताइए कैसे अरेस्ट होगा। जल में जो परिवर्तन हो रहा है उसको रोकना है, जल में धरती में जो ग्राउंड वाटर लेवल है वो नीचे जा रहा है उसको ऊपर लाना है, परिवर्तन रुक जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है, जल को बचाना है। कहां पानी मिलेगा जिसको बचाना है, बरसात में, ठीक है। बरसात में हमें पानी मिलता है, उसको हमें धरती में ले जाना है, बचाना है। पानी कहाँ रहता है, मिट्टी में रहता है। कहाँ रहता है, कुआं तालाब नदी में रहता है। कुआं तालाब नदी में वाटर को बचाना है, रखना है, मिट्टी में रखना है। और अगर हम ये नहीं करेंगे तो मिट्टी वाटर टेबल नीचे जा रहा है और क्या होगा, वाटर परिवर्तन की जो जल की परिवर्तन बात कर रहे थे यही कर रहे हैं। तो हमने बांदा में आज कलेक्टर, आप लोग कलेक्टर तो जानते हैं कि नहीं जानते हैं, कितने लोग कलेक्टर जानते हैं, जरा हाथ उठाओ। बड़ी गड़बड़ बात है भाई, सुनो, इस देश को तीन ही लोग चलाते हैं ये माना जाता है, पीएम सीएम और डीएम, पीएम सीएम और डीएम। तो जब मुझे बांदा में कलेक्टर बनने का मौका मिला तो मैं वहां गया और मैंने, मुझे पहले से पता था कि बच्चियों की शादी नहीं होती है गांव में, मुझे बताया गया। क्यों नहीं होती, कि पानी नहीं है। कौन अपनी बेटी की शादी कर देगा जिस गांव में पानी नहीं है, यह मेरे लिए बड़ी दुख की बात थी। और मैंने पानी का वाटर टेबल 1 मीटर 34 सेंटीमीटर बढ़ा दिया। जरा वो पीपीटी दिखाइए, कुछ बात कर ले इनके 2 मिनट में, पीपीटी प्लीज देखिए। ये मेरी एक पीपीटी है, ये देखिए समस्या क्या है और वहाँ के चैलेंजेज क्या हैं, और तीसरे में मैंने इनोवेटिव आइडिया निकाला। हमने कहा, लोग कहते हैं कुआं तालाब नदी जहाँ पानी रहता है उसको जमीन पे खोदो। हमने कहा मैं जमीन पे कुआं तालाब नदी खोदने नहीं आया हूँ, इससे पानी का संरक्षण कंजर्वेशन नहीं होगा। तो मैंने क्या कहा, हमने कहा कुआं तालाब नदी मैं लोगों के दिल दिमाग सोच में खोदना चाहता हूँ। कहाँ, दिल दिमाग सोच में मैं कुआं तालाब नदी खोदना चाहता हूँ, और खोद दिया। और जिस दिन लोगों के दिल दिमाग में कुआं तालाब नदी खुद गया, पानी बच गया, लोग पानी बचाने लगे, और वाटर टेबल कितना ऊपर आ गया, 1 मीटर 34 सेंटीमीटर। पानी में जो बदलाव हो रहा था मैंने रोक दिया। मैं बहुत देहाती टाइप का आदमी हूँ, भले टाई वही बांधे हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा ये तामा झामा पसंद है नहीं। क्या मैं भले आईएएस अफसर हूँ, प्लीज नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए। ये कुछ हमने क्या क्या स्टेप किए, पानी पे नाच किया, पानी पे गाना किया, पानी पे आरती करी, कुआं तालाब नदी पे मैंने इतने फंक्शन किए। राजू श्रीवास्तव जो हमारे बीच में नहीं है उनको बुला करके, मैं पहला आईएएस अफसर था कि राजू श्रीवास्तव को बुला करके पानी पे उनसे हंसवाया, समझाओ इनको हंसा हंसा के बताओ कि पानी बचाएं, नहीं तो सूख जाएंगे। आगे नेक्स्ट, ये मेरी कुछ एक्टिविटी है, पानी बचाओ, पानी बचाओ, मिसयूज ना करो, एक कंपेन चलाया उसके कुछ फिगर हैं, और भूजल बढ़ाओ मतलब वाटर टेबल ऊपर लाओ। नेक्स्ट, ये उसी के कुछ, आप देखिए मैं कलेक्टर होते हुए भी ऐसे गांव में जाता था और सिंपल तरीके से काम करता था। नेक्स्ट, ये जो है वहाँ का कुआं तालाब का सीन है, पहले कैसे था बाद में कैसे हुआ मैंने काम किया। नेक्स्ट, ये उसी का, ये बड़े बड़े अधिकारी जाते थे आईएएस अफसर, ये इनको मैं कुआं पे लेके चला जाता था। हम कहते थे चलो मेरे साथ बाल्टी से कुएं से पानी निकालो जिससे एक मैसेज क्रिएट हो, क्या लोग उससे प्यार करने लगे। नेक्स्ट, ये देखिए इस तरफ मैंने क्या इंटरवेंशन किए और क्या रिजल्ट आया जो मैं बता रहा था। पहले कुआं कैसे था, बाद में कैसे हो गया, 1 मीटर 34 सेंटीमीटर पानी मैंने बढ़ा दिया। मैंने नहीं बढ़ा दिया, ये मैं झूठ बोल रहा हूं, वहां की जनता ने बढ़ा दिया मेरे कहने पर। मेरी बात उन्होंने क्यों मानी, क्योंकि 50 साल से पानी की समस्या जो जूझ रहे थे मैंने उनकी उस समस्या खत्म कर दी, उसमें उनकी भलाई थी। तो मेरे लिए तो एक बार ताली बजाई दो आप लोग, जरा बढ़िया बजाना।
पानी की कहानी खत्म, पानी की कहानी खत्म। अब मैं दूसरे पानी को तो बचा लिया, एक चार लाइन के साथ फिर पेड़ पे आऊंगा। पानी का सवाल था बांदा की जमी पे, जीना बड़ा मुहाल था बांदा की जमी पे, मैंने फिर इस सवाल को शर्मिंदा कर दिया, सूखे कुएं तालाब को फिर जिंदा कर दिया। हम कहाँ रहते हैं, मकान में रहते हैं, कुआं पानी कहाँ रहता है, पानी का घर क्या है, कुआं तालाब नदी और मिट्टी, समझो। अब पानी को ठीक कर लिया एजे डीएम, नहीं तो चूड़िया भेंट करते थी महिलाएं, पानी नहीं मिलता था गर्मियों में, बेइज्जत करती थी कि डीएम तुम ऐसे हो पानी नहीं देते हो, मुझे चूड़ी नहीं मिली फूल मिला ऐसे। अब आइए वायु, वायु परिवर्तन, जल परिवर्तन को तो एक मीटर चौथी मीटर, वायु परिवर्तन, वायु कहाँ से मिलता है, और वायु का मतलब ऑक्सीजन से है, जिसको हम रोते सोते वक्त भी लेते हैं ऑक्सीजन, वो टू। ऑक्सीजन की फैक्ट्री क्या है, ऑक्सीजन की फैक्ट्री पेड़, बिल्कुल सही समझा, आप लोग बुद्धिमान लग रहे हो हाल में बैठे लोग, हो कि नहीं हो, नहीं मुझे बहुत जगह सवाल का जवाब नहीं मिलता। आपको मैं फैक्ट्री का मालिक बनाने जा रहा हूं, किसका मालिक, बनना चाहोगे कि नहीं बनना चाहोगे, हाँ मालिक तो सभी बनना चाहता है फैक्ट्री का। तो पेड़ हम लगाते हैं तो पेड़ मर जाता, हर साल डीएम की अध्यक्षता में डीएफओ मिलके पूरा पेड़ ये कर दिया होगा, मर जाते, इधर लगाया नहीं उधर मर गया, मैं बहुत परेशान, मैं बहुत दिनों से परेशान कि जब से देश आजाद हुआ जितना पेड़ लगाया हम लोगों ने, अगर वो जिंदा होता एक के पेड़ के ऊपर 100 पेड़ हो जाते, होते कि नहीं होते। तो मैंने कहा देर इज ए फॉल्ट इन द प्रोग्रामिंग, तो हमने पेड़ लगाओ की जगह पेड़ जियाओ अभियान चला दिया, क्या चला दिया, पेड़ जियाओ अभियान, व्हाट डू यू मीन बाय पेड़ जियाओ, ट्री सर्वाइवल कैंपेन। तो हमने पेड़ प्रसाद का कॉन्सेप्ट लेके आए, क्या मंदिर मस्जिद वालों को बुलाया, डीएम बुलाएगा सभी आता है, आता है नहीं आता है, आता है। हमने कहा हम तुम्हें पौधा देंगे और तुम अपने पुजारी से कहो वो पौधा दान में दे, हमने शुरुआत कराई। और हमने कहा धीरे धीरे मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों पे गया, इसके फोटोग्राफ्स हैं, और पेड़ जैसे मिठाई उठाई के साथ श्रद्धालु पेड़ लाने लगे, और जिसका पहले चढ़ा हुआ पेड़ था वो दान में, अब वो पेड़ जब लेके जाता है पर, तो वो पेड़ प्रसाद हो गया, मरने नहीं देगा। इनोवेशन, मैं देहाती तरीके से सोचता हूं क्योंकि मैं देहाती हूं, मैं शहरी तरीके से कॉम्प्लेक्स तरीके से नहीं सोचता। अगला पॉइंट, देयर आर मेनी पॉइंट्स, ये सारी बातें मैंने जो किताब डायनेमिक डीएम लिखी है ना, सब चैप्टर वाइज लिखा है, आप भी पढ़िए, घर वालों को पढ़ाइए, जो बच्चा आएगा भविष्य में उसको भी पढ़ाइएगा, वो भी आईएएस हो जाएगा, वो आईएएस मतलब बुद्धिमान होना। फिर क्या किया, लोग मुझे कहते थे कलेक्टर साहब मेरी शादी में आ जाओ, थोड़ा मूंछ टाइट हो जाएगा, कहते ही हैं। हमने कहा आऊंगा शादी में, एक सर क्या 100 पेड़ कम से कम मेरे हाथ से बराती को दो, मेरे हाथ से बराती को दिलवाते थे, मैं जाता था, अब वो बराती उसमें गिफ्ट है, केवल पेड़ नहीं, नहीं मरने देता था। इसी तरह से स्कूल के एनुअल फंक्शन में जाते थे, 100 पेड़ बांटो आऊंगा, एज ए डीएम बुलाना चाहते हो चीफ गेस्ट, वहां बांटता था, अब वो उसका गिफ्ट है, मरने नहीं देगा। क्या बांदा जिले के शहर में देखा, बहुत लोगों ने अपने घरों को पेड़ पौधों से सजाया था, होता है बहुत महिलाएं सुबह शाम, मैंने उनका पता किया, उनके घर पे एज ए कलेक्टर प्रशंसा पत्र लेके गया, बुलाने पे एक लेखपाल नहीं आता है, कलेक्टर कह के आ रहा है, प्रशंसा पत्र लेके आ रहा है, इससे कुछ भला हो सकता है। लाइकवाइज आई टुक मेनी सिंपल स्टेप्स कॉस्टिंग नो मनी, और मैं आपको बता दूं मेरा पेड़ जियाओ अभियान कामयाब हुआ, और उससे क्या हुआ, ऑक्सीजन खत्म हुआ, ऑक्सीजन बढ़ा और कार्बन घटा, यही वायु परिवर्तन रोकना है। और एक दूसरा काम किया उसको भी जिक्र कर दूं, ऑक्सीजन पार्क बनवाया, क्या बनाया, सुना है आप लोगों ने, हम रहते हैं घर बनाते हैं, लाइट के लिए बिजली चाहिए, हर चीज की व्यवस्था करते हैं, जो 2400 घंटा लेते हैं, कभी ऑक्सीजन की व्यवस्था किया किसी ने, नहीं किया।
तो मैंने कहा मैं यहाँ की सरकार हूँ, मैं यहाँ का कलेक्टर हूँ, हमने ये पानी का एक पौंड था, चारों तरफ की जमीनों में ऑक्सीजन देने वाला क्या पौधा लगवा दिया और उसका नाम रखा ऑक्सीजन पार्क, कि पूरे शहर की ऑक्सीजन की सप्लाई इस पार्क से करूँगा। दैट वॉज माई फिलासफी। और उसी में ऑक्सीजन बार भी बनवाया, जहाँ ऑक्सीजन के पौधे अच्छे थे उसी के नीचे बैठो, खूब ऑक्सीजन लो, पियो, मस्त हो जाओ, हेल्दी हो जाओ, नशा कर लो ऑक्सीजन का। इस तरह से मैंने वायु परिवर्तन रोका। इस पर चार लाइन, क्योंकि समय का बड़ा अभाव है, मैं हमसे कह रहे थे बोलोगे तो बोरियत हो जाएंगे, हमने कहा हम तीन घंटा बोलेंगे, कोई नहीं बोरियत होगा। मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे को होली को दिवाली को धर्म कर्म से जोड़ दिया है डीएम ने, हरियाली को दुनिया में हर काम से पहले, इतना हर इंसान करे सबको जीवन देने वाले पौधे का सम्मान करे। ये आप लोग, आपका ट्री है, लाइफ ऑफ ट्री क्या है, हाँ, ट्री ऑफ लाइफ। इसकी तीन ब्रांचेज हैं, जो मेन ब्रांचेज हैं तीन, जल जंगल और जमीन। जल जंगल जमीन को मिला दो तो इन्वायरमेंट है। तो ये जो ट्री है, जल और जंगल और जमीन है, इन तीनों को हमने बीमारी से बीमारी लगा दी है, तीनों बीमार हैं। इनके साथ हमने बहुत अन्याय किया, इनको बहुत परेशान किया, ये बहुत परेशान है। कौन? जल जंगल जमीन। और जमीन का जो सबसे बड़ा दुश्मन है, ये जरा एक गिलास पानी दो, एक गिलास पानी। ये जो जल जंगल जमीन का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो प्लास्टिक है। क्या है? जल जंगल जमीन का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो प्लास्टिक है। और मैं अपनी बात को यूं से सब कहूंगा, धंधे प्लास्टिक के जब से आबाद हो गए, धंधे प्लास्टिक के जब से आबाद हो गए, जल जंगल जमीन सभी बर्बाद हो गए। हो गए कि नहीं हो गए? हो गए। मैं आपके सामने, मुझे प्यास नहीं लगी है, मैं आपके सामने, मैं एक्शन लीडर हूं, मैं एक एक्शन कर रहा हूं। मैंने इसके साथ पानी पिया, मेरा क्वेश्चन का आंसर देना है, मेरे क्वेश्चन का। मैंने पानी पिया नंबर वन, प्लास्टिक पिया नंबर दो, नंबर तीन प्लास्टिक और पानी दोनों पिया। आंसर एक दो तीन कौन सा होगा? एग्जैक्ट सही आंसर तीन है। तो आप लोग सही बुद्धिमान है, आज के बाद से प्लास्टिक को प्लास्टिक फ्री लाइफ करो, प्लास्टिक फ्री। ये लगता है कि प्लास्टिक इसमें घुलता नहीं, पानी में घुलता है, घुलता है। बहुत सारे रिसर्च आ रहे हैं और प्लास्टिक पे ये काम हो रहा है, ठीक है। तो पुण्य और पाप से भी जोड़ के देख लीजिए, पेड़ पानी पुण्य लाती और प्लास्टिक पाप बढ़ाती, पेड़ पानी पुण्य लाती प्लास्टिक। आप लोगों में से लोग, कितना लोग पाप करना चाहते हो, हाथ बढ़ा, हाथ उठाओ। और अगर हाथ नहीं उठा रहे हो तो प्लास्टिक से दूरी बना लो, नहीं तो आप अपने आप को किल कर रहे हो। पेड़ पानी की जय हो और प्लास्टिक की क्षय हो, पतन हो, ठीक है। तो दोस्तों, मेरा ये आप लोगों से जो कहना था, मोटा मोटा मैंने अपनी बात कह दी। जलवायु परिवर्तन वो हमारी जिंदगी को परेशान कर रहा है, प्लास्टिक तो आस्तीन का सांप बन के जीवन के हर जगह हमारे पास बैठा हुआ है, हमें बर्बाद कर रहा है। ये जो IEO 7 जो आज जिसका हम लोग यहाँ इनॉग्रल कर रहे हैं, ये मुझे IEO 7 नहीं लग रहा है, ये मुझे COP लग रहा है, इंडिया का ऑर्गेनाइज COP। मुझे इसी तरह की इसकी मॉडलिटी लग रही है, इसी तरह के इसके कार्यक्रम लग रहे हैं, मुझे तो कहीं से कम नहीं लग रहा है। अब इंडिया लेवल का होगा तो इसे ना होगा, ग्लोबल होगा तो वो जो चल रहा है वहाँ होगा। तो अब बात तो ये होती है कि अब हम लोग प्लास्टिक और इन चारों चीज़ों को करके मॉडल बनाओ,
तो प्लास्टिक मुक्त लखनऊ, याद करो प्लास्टिक और पेड़ पानी युक्त लखनऊ, क्या ये नारा याद कर लो, सबको यही जीना है। अगर ये नहीं जियोगे तो बीमारी होगी और परेशान होगे, जिंदगी छोटी हो जाएगी, हेल्थ खराब हो जाएगी। प्लास्टिक मुक्त लखनऊ और प्लास्टिक पेड़ पानी युक्त लखनऊ, अपने पर्सनल लेवल पे देखिए, प्लास्टिक मुक्त हीरा लाल, पेड़ पानी युक्त हीरा लाल। फिर आइए सीएमएस पे, प्लास्टिक मुक्त सीएमएस, पेड़ पानी युक्त सीएमएस। क्या करना है? कुछ नहीं करना। मैं पिछले 10 साल से प्लास्टिक से, मेरे जिंदगी में प्लास्टिक नहीं है, मैंने प्लास्टिक फ्री लाइफ शुरू कर दिया और पेड़ लगाता हूं और पानी बचाता हूं, ठीक है। तो हमें, आप जो स्कूल के लोग हैं, आप लोग नेट जीरो कार्बन न्यूट्रल कैंपस बनाइए। तो क्या करना है? प्लास्टिक मुक्त स्टूडेंट, पेड़ पानी युक्त स्टूडेंट, प्लास्टिक मुक्त गुरुजी, पेड़ पानी युक्त गुरुजी, प्लास्टिक मुक्त क्या सीएमएस और पेड़ पानी युक्त। अभी मैं डॉक्टर प्रोफेसर गीता, जो कि काफी वो खुद ही शिक्षक हैं, प्रोफेसर हैं, शी इज वेरी लर्नेड, तो हम लोग यही कह रहे थे कि जो 2028 में सीओपी होगी ना, वहां हम लोग लखनऊ के, हम लोग इतना बढ़िया काम कर दें, एक मॉडल बना दें कि हम इसको 2028 में मानक बना करके पूरी दुनिया को बेचें कि हम कर। मैं आज बाधा में करके आया हूं, तभी तो इतनी ऊंची आवाज में बोल रहा हूं ना, नहीं तो धीरे धीरे बोलता क्या, मेरी आवाज मैं ही नहीं सुनता। जब काम होता है तो आवाज अपने आप लाउड हो जाती है, हो जाती कि नहीं हो जाती है, ठीक है। तो ये जो स्टूडेंट हैं यहाँ, मैं थोड़ी एक मिनट आपको के लिए, मैं आप मेरे रिश्तेदार हैं, क्या हैं, जितने स्टूडेंट हैं मेरे रिश्तेदार हैं, मुझसे रिश्तेदारी बनाओगे या बनाना चाहते हो या नहीं बनाना चाहते हो? अच्छा, बनाना चाहते हो, वेरी गुड। तो रिश्तेदारी हमारी आपकी कैसी है ये तो जानना पड़ेगा। अरे आप स्टूडेंट और मैं स्टूडेंट, रिश्तेदारी पक्की। अभी उन्होंने बताया नहीं, मैं डिलीट कर रहा हूं इस समय, अभी बताया नहीं मैं स्टूडेंट हूं, आई एम स्टूडेंट, आई एम स्टूडेंट, आई एम डूइंग डिलीट फ्रॉम राम मनोहर लोहिया यूनिवर्सिटी अयोध्या, डिलीट आफ्टर PhD, ठीक। तो हमारे आप सभी लोग रिश्तेदार हैं, अब आप बताइए आप अपने रिश्तेदार की बात मानेंगे कि नहीं मानेंगे? आज के बाद से सारा स्टूडेंट प्लास्टिक से दूरी बनाएगा, घर में मम्मी पापा ताऊ चाचा को समझा करके घर से प्लास्टिक को निकाल देगा और पड़ोसी को समझाएगा, करोगे कि नहीं करोगे? आपका ये रिश्तेदार आपसे ये प्रॉमिज ले रहा है, ठीक। और हर आदमी एक पौधा लगाए, जितना ऑक्सीजन आप लेते हो एक पौधा लगा दो तो आपका काम हो जाएगा। एक परिवार में 5 लोग, 5 पौधा लगाओ, गमला में लगाओ, कहीं भी लगाओ, और पानी को बचाओ कैसे? आपका जो घर का कैंपस होता है ना, वो पानी कहीं निकलता है, वही छोटा सा गड्ढा खोद दो, क्या खोद दो, पानी उसमें इकट्ठा होगा, धरती में चला जाएगा, फिर बरसेगा, चला जाएगा, वेरी सिंपल। हम लोग बहुत नक्शेबाजी और तामझाम में फंसे हैं, सीमेंट कर दो, ये कर दो, वो कर दो, नथिंग रिक्वायर्ड। तो आज से मैं आप सभी लोगों से वादा लेता हूं कि आप पेड़ लगाएंगे, पानी बचाएंगे और प्लास्टिक से दूरी बनाएंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। और मैं क्या, ये तो आपका प्रॉमिज है, मेरा प्रॉमिज है, आप मुझे कभी भी कहीं भी याद करोगे तो मैं आपके मदद के लिए खड़ा मिलूंगा। मजाक समझ रहे हो, मिलूंगा, याद करके तब देखना। तीसरी बात, स्टूडेंट्स एंड गार्जियंस, मैं 3-in-1 हूं, क्या हूं 3-in-1, इसका क्या मतलब, मेरे पास 6 हाथ हैं क्या? प्लास्टिक पे अभी बताऊंगा क्या 3-in-1, बस एक मिनट और ज्यादा से ज्यादा बात करूंगा। प्लास्टिक पापी है, क्या है, जो दूसरे का नुकसान करे वो पापी है कि नहीं है? वो हमारे जल का, जंगल का, जीवन का नुकसान कर रहा है, वो पापी है कि नहीं है? आप लोग पापी को अपने घर में रखोगे, दोष
स्वस्थ बनाओगे? नहीं नहीं तो कर रहे हो, बड़ा डिफिकल्ट काम है। देखिए, हमारी धरती बीमार हो गई, हमारा जल बीमार हो गया, हमारा जंगल बीमार हो गया। सुनिए, बीमारियों से सबको बचाएगी ये मुहिम, वातावरण को स्वच्छ बनाएगी ये मुहिम। डीएम की है अपील कि मुड़ जाइए सभी, पन्नी छोड़ झोले से जुड़ जाइए सभी। लास्ट, बीमारियों को दूर भगाना है दोस्तों। आप मेरे दोस्त हो कि नहीं हो, या दुश्मन हो? दोस्त हैं। ये बड़ा तेज बोल रहा है, एक लाउड स्पीकर अच्छा है इधर। हाँ ठीक है, बीमारियों को दूर भगाना है दोस्तों, जल जंगल जमीन को बचाना है दोस्तों, ये काम करके दिखाना है दोस्तों, इस देश को फिर से स्वर्ग बनाना है दोस्तों। मैं यहां एक फैक्ट्री, हम 5 फैक्ट्री लाए हैं, लेके आओ जरा दिखाओ मेरा वो फैक्ट्री, जाए जल्दी से लाओ। मैं यहां 5 फैक्ट्री लाया हूं, और नदी और कुआं तालाब लाया हूं भर के। हाँ, और हम अभी बता रहे हैं बस, देखिए बहुत प्रैक्टिकल बात है। और ये मैं यहाँ गांधी जी को नहीं, वहां दूंगा 5 सेट की, ये मेरे तरफ से इनाम मैं लाया हूँ। ये देखो, ऑक्सीजन की फैक्ट्री लेके आया हूँ, है कि नहीं है? ये कह रहे थे कि मैं फैक्ट्री खरीद दूंगा, हमने कहा नहीं मैं खरीदूंगा, मुझे गरीब समझते हो क्या? 5 फैक्ट्री लेके आया, और इसमें क्या नदी कुआं तालाब सब भर के लाया हूँ, ये प्लास्टिक का नहीं है। और ये प्लास्टिक को मारने वाला लेके आया हूं, ये प्लास्टिक को मार देता है, प्लास्टिक को खत्म कर। आप मेरी पार्टी की है तो थैंक यू। मैं आप सभी लोगों से ये उम्मीद करता हूं कि हमें ये, हमें कुछ अच्छे काम, लोग कहते हैं इन्वायरमेंट को बचाना है, लोग कहते हैं कि धरती को बचाना है, अरे आप पहले अपने आप को तो बचा लीजिए। धरती नहीं रहेगी तो आप नहीं रहेंगे, इन्वायरमेंट नहीं रहेगा तो आप नहीं रहेंगे। मेरा आप सभी लोगों से अनुरोध है, विनम्र प्रार्थना है कि केवल इतना काम कर दीजिए, और तो जो इसमें करने को बहुत है, प्लास्टिक से दूरी बना लीजिए, हर आदमी एक पौधा लगा ले, हर आदमी एक पौधा, ठीक है? और पानी बचा लीजिए, बहुत सिंपल बता दिए, गड्ढा खोद दीजिए। हम लोग वैसे भी गड्ढा खोदने में बहुत मास्टर हैं। अंत में मैं जगदीश गांधी जी को, भारती गांधी जी को, प्रोफेसर गीता गांधी जी को, मैडम मंजीत बत्रा को, और संगीता बनर्जी जी को, और आप सभी को धन्यवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ। और जिस तरह से आपने इसका आयोजन किया, मुझे ये IEO 7 नहीं लग रहा है, मुझे ये COP 7 इंडिया का लग रहा, लग रहा ये देखो, अब ये जो देखिए दिखा रहे हैं कि जब मैंने पानी पे काम किया ना, मेरे पास समय कम है नहीं, मैं बहुत कुछ बताता क्योंकि बहुत टाइम लगेगा। ये मुझे जब पानी पे मैंने काम किया तो मेरे पानी पे मुझे इतना अवार्ड मिला कि मैंने कभी समझा भी नहीं था इतना अवार्ड मिल जाए। पूरे इंडिया के सचिव साहब आए, 2 दिन बांधा मेरे इस मॉडल को, पूरे देश में उन्होंने लागू किया। मैंने कोई पैसा नहीं मांगा, और 20 लाख की आबादी थी, 20 लाख के 200 लाख पानी बचाने लग गए। सबने पानी बचाया, मैंने नहीं बचाया, सबने बचाया, मैं बचाता तो नहीं बचता, सबने बचाया, सबने मेरी बात मानी। और पानी बचाओ, पेड़ लगाओ, प्लास्टिक भगाओ के नारे के साथ मेरी शुभकामनाएं। और अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो सबकी जिंदगी जो 60 साल की थी वो 55 होगी, 50 होगी, और नौजवानी में बाल पकेंगे, हार्ट अटैक होगा, जो खा रहे हो गंदा होगा, जो ऑक्सीजन ले रहे हो उसकी क्वालिटी खराब है। बचा लो अपने आप को, यही मेरा अनुरोध है। और मैंने तो इसको ठाना है, मैं लगातार इस पर 1 घंटा 2 घंटा देता हूँ नौकरी के अलावा। 3-in-1 बता दे या रहन दे, अगली बार बताएंगे, कभी फिर मिलेंगे, नहीं अरे फिर बुलाएंगे गांधी जी, मुझे नहीं मानेंगे। 3-in-1 क्या होता है, मैं तो एक हूं, 3-in-1 कैसे हूं, मैंने अपनी कैपेसिटी 3 गुना बढ़ाई है, कितना? तो I am 3-in-1।
आप लोग भी 3-in-1 बनो। पहले जमाने में 1-in-1 से काम चल जाता था, जब गांधी जी का जमाना था, मेरा जमाना था, अब 3-in-1 से ही काम चलेगा, ऐसा रिसर्च कहता है, बड़े बड़े रिसर्च। एक आईएएस की जो कैपेसिटी है उससे तो मैं नौकरी करता हूँ विभाग वाला, दूसरा जो आईएएस का कैपेसिटी है उससे किताब लिखता हूँ, आर्टिकल लिखता हूँ, मेरी 12 आर्टिकल छप चुकी है इसी 12 दिन में। किस पर? क्लाइमेटिक चेंज पे आर्टिकल लिखता हूँ, किताब लिखता हूँ, डिलीट करता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, यह दूसरे कैपेसिटी का आईएएस। और तीसरा जो आईएएस है कैपेबिलिटी, उसे समाज सेवा करता हूँ, क्लाइमेटिक चेंज को करता हूँ, गांव में जाता हूँ, मॉडल गांव का प्रोजेक्ट चलाता हूँ, गांव में जाता हूँ, गांधी जी के सपनों को साकार करता हूँ, डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम के पूरा स्कीम को साकार करता हूँ। और ये सबको करना चाहिए, आप सभी लोग कम से कम 3-in-1 ना तो 1-in-1 ना रहो, 2-in-1 बनो। धन्यवाद, थैंक यू। इन द वर्ड्स ऑफ मार्गरेट थैचर, वी हैव ओनली अ लाइफ टेनेंसी एंड नॉट द ओनरशिप ऑन द प्लैनेट अर्थ। लेट्स गिव अ राउंड ऑफ अप्लॉज ऑडियंस फॉर दिस मेमेंटो दैट वी आर गोइंग टू गिव टू आवर डियर चीफ गेस्ट। I found a manager, found a director, Dr. Bharati Gandhi, ma'am.